ફેરલ વિરતર પર জনগণের সঙ্গে কথাবার্তা এবং জনগণের সমস্যা শোনার জন্য রাজ্যে মুখ্যমন্ত্রী একটি বিশেষ প্রকল্প চালু করেছেন যার নাম মুখ্যমন্ত্রী এবং সেই মুখ্যমন্ত্রী সমী পেশু আজকেও অনুষ্ঠিত হয় যেখানে রাজ্যের দূর দূরান্ত থেকে সাধারণ মানুষ মুখ্যমন্ত্রী সরকারি বাসভবনে যান এবং সেখানে দেখা করেন সমস্যা সমাধানের প্রতিশ্রুতি বদ্ধ সরকার বলে আজকে সকল সাধারণ মানুষের সঙ্গে বক্তব্য পেশ করতে গিয়ে বললেন মুখ্যমন্ত্রী তবে মুখ্যমন্ত্রী সমী কার্যক্রমে যাতে করে বিভিন্ন জেলা মহকুমা থেকে আরো বেশি বেশি মানুষ উৎসাহ দেখান এবং সহজেই জাতি তারা তাদের সমস্যার কথা তুলে ধরতে পারেন তার জন্য আগামী দিনে ভার্চুয়াল মাধ্যমেও এই কার্যক্রম চালনা করা হবে বলে পরিকল্পনা নেওয়া হয়েছে মুখ্যমন্ত্রীর দপ্তরের পক্ষ থেকে তবে সরকারি বাসভবনে অনুষ্ঠিত এই কার্যক্রমে আজকে সাতাশতম পর্বের আয়োজন করা হয় বিভিন্ন প্রান্ত থেকে সাধারণ মানুষ উপস্থিত ছিলেন বিভিন্ন সমস্যার কথা তারা তারা তুলে ধরলেন কি বক্তব্য আজকের মুখ্যমন্ত্রী সমীপ ইস্যুকে ঘিরে উঠে এসেছে মুখ্যমন্ত্রীর সরকারি বাসভবন থেকে শুনুন मैं बहुत दिन से सोच रहा था कि जनता के साथ डायरेक्टली बात करूं। तो ये आ, सोचते हुए मैंने मुख्यमंत्री समी पेशु करके एक प्रोग्राम मैंने रखा तो पूरा त्रिपुरा के हर जगह से हर कोने से हर प्रांत से यहाँ पर लोग आते हैं हर बुधवार को सवेरे सत्ताईस सवेरे ग्यारह बजे से शुरू होता है तो ये 12 अप्रैल से ये शुरू हुआ है ये प्रोग्राम तो 12 अप्रैल मतलब 2023 से तो ये अभी भी चल रहा है ये अभी ज़्यादातर लोग ट्रीटमेंट के लिए आते हैं बहुत लोग अपना जो एरिया में समस्या है और बहुत सारा है मतलब जो स्वाभाविक प्रॉब्लम यूजुअली सब फेस करते हैं तो ये फेज ये सब करते हुए ये लोग आते हैं बहुत सारा चीज़ कैंसर पेशेंट और बहुत सारा जैसे हार्ट डिजीज और ये सब तो ये लेके आते हैं लोग तो मैं तुरंत यहाँ पर आधिकारिक लोग रहते हैं और आ, सब आधिकारिक के सामने मैं तुरंत बोल देता हूँ ये किसी को फ़ोन भी कर देता हूँ किसी जगह जो सामाजिक रूप से भी हो सकता है तो सामाजिक रूप से हो इसलिए भी, भी हैं वहाँ का लोकल जो लीडर है तो इनको फोन करता हूँ तुरंत तो इस तरह मैंने काफ़ी मतलब इंस्टेंटली ये सॉल्व प्रॉल, प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है तो अभी हम जो अभी इससे लोग बहुत खुश हैं कि तुरंत मुझे मिल रहा है सब किसी को जैसे आधार कार्ड का समस्या हुआ ये भी है और किसी को फाइनेंशियल हेल्प चाहिए तो तुरंत जो मुख्यमंत्री का जो फाइनेंशियल हेल्प करने के लिए जो फंड है उससे उसमें हमें कर देते हैं तो इस तरह वो चल रहा है बहुत दिन से और आने वाले दिन मैं ये भी सोच रहा हूँ अगरतला में बैठ के ये कर रहा हूँ तो लेकिन आने वाले दिन मैं ये सोच रहा हूँ कि आ, आपका यहाँ से वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू से मैं पूरा डिस्ट्रिक्ट और सब डिविजनल लेवल तक वहाँ का सब डिवीजन में भी किसी को समस्या है तो सब डिविजनल ऑफिस में आ जाएंगे डिस्ट्रिक्ट में कोई है आना चाहते हैं तो डिस्ट्रिक्ट में बैठ जाएंगे वहां डीएम भी रहेंगे एस डी रहेंगे और वहां का लोकल जो आधिकारिक भी वहाँ भी रहेंगे तो ये भी जैसे ये खत्म हुआ यहाँ तुरंत इसका भी एक स्टार्ट करने वाला हूं तो इससे भी फायदा होगा बहुत लोगों को यहाँ पर आने में है মুখ্যমন্ত্রীর বক্তব্য আপনারা শুনলেন রেখেছেন এবং তার সঙ্গে অনেকের যদি কোনো অনেকেরই বিভিন্ন রকমের সমস্যা থাকে তাই সেই সমস্যাকে সামনে রেখে ভার্চুয়ালি এই কর্মসূচি করার পরিকল্পনা রয়েছে দপ্তরের বলেই জানিয়েছেন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা ছোট্ট বিরতির পর ফিরছি সঙ্গে থাকুন